और उनसे अपने गुनाहों का हिसाब ले सको माँ, हिसाब ले सको। हुक्म सरदार। माँ की मूरत के पास एक लाश पड़ी लगती है। हाँ सरदार, किसी युवक की लाश मालूम पड़ती है, लेकिन माँ के मूरत के पास लाश मुझे तो कुछ गड़बड़ लग रही है। कहीं ऐसा तो नहीं ये सब पुलिस वालों की चाल हो सकता है सरदार। जिस तरह पुलिस हमारे गिरोह के पीछे हाथ धोकर पड़ी है, आपको पकड़ने का कोई नया षड्यंत्र हो सकता है। ललकार को पकड़ना कोई बच्चों का खेल नहीं है बलवान। मौत जिसके पास आने से घबराती है, उससे सरकारी कुत्ते क्या पकड़ेंगे। हम उसके हर एक षड्यंत्र को विफल कर देंगे बलवान, विफल कर देंगे। सरदार बोलो, हमें इसके पास जाकर देखना चाहिए। हो सकता है किस्मत का मारा हमारी तरह कोई इंसान हो और इसे हमारी मदद की जरूरत हो। हाँ, हमें जरूर देखना चाहिए। कानून की नजर में हम भले ही हैवान हैं, पर इंसानियत को हम अपना धर्म समझते हैं। धर्म फिर भी हमें सतर्क रहना पड़ेगा बलवान। तुम लोग मंदिर के चारों तरफ घिर दो, मैं इसे देखता हूं। साथियों, बिल्कुल सतर्क रहना, वरना थोड़ी सी गलती हमारे लिए मुसीबत बन सकती है। ये तो जिंदा है, इसे प्यास लगी है, पानी का व्यवस्था करो। जी सरदार। लो पानी पियो। अच्छा ये बताओ, तुम हो कौन और तुम्हारा ये हाल किसने किया? कहीं तुम पुलिस वाले तो नहीं? नहीं, मैं पुलिस वाला नहीं हूँ। पुलिस वाले ने होते मेरा ये हाल किया है। मेरा नाम रवि है। लेकिन तुम्हारे पीछे पुलिस क्यों पड़ी है? जेल से भागकर मैंने अपने होने वाले प्रेमिका के पति का फोन किया है। कौन? और जेल से भागकर? हाँ, जेल से फरार होकर मैंने अपने प्रेमिका के होने वाले पति का फोन किया है। प्रेमिका? कौन? जेल? मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है। पहेलियां मत बुझाओ, मुझे साफ साफ बताओ तुम्हारे साथ क्या क्या हुआ है। मैंने इस छोटे से उम्र में कई बुरे जितनी दिवाली नहीं देखी, उससे ज्यादा बर्बादी देखी है। सफेद चादर ओढ़े, सफेद पोषों ने मेरी जिंदगी में इतना जहर घोला है कि मैं दर दर की ठोकरें खाता रहा हूँ। खुद को समाज और कानून के रखवाला कहने वालों ने मेरा ये हाल किया है। कौन है वो तेरा जो तुम्हारे साथ क्या करता है?
किस किस का नाम बताऊं, जिसने जितना चाहा जी भर के लूटा है। हाँ, तेज प्रताप वो लुटेरा जरूर है, जिससे मुझे अपने हर बर्बादी का हिसाब लेना है। तब मेरा जिंदगी का मकसद तेज प्रताप की बर्बादी और इस धरती से सिंदूर का नामो निशान मिटाना है। सिंदूर, सिंदूर तो आपकी सुहाग की निशानी आती है, इससे इतनी नफरत क्यों? मैंने ये प्रतिज्ञा ली है कि जब सिंदूर मेरे बहन को नसीब नहीं हुआ तो इस धरती पे किसी को भी नसीब नहीं होगा। इस धरती से सिंदूर का नामो निशान मिटा दूंगा मैं। ये कहानी बहुत पुरानी है। जब ये कहानी शुरू हुई तब मैं बीए के परीक्षा में टॉप होकर खुशी खुशी घर लौटा था। मुझे मेडल मिला था। मेडल लेकर खुशी से झूमते हुए मैं अपने पापा के ऑफिस पहुंचा। सोचा पापा मेरे कामयाबी पे खुश होके मुझे मेडल मुझे इनाम देंगे। लेकिन वहां पहुंचा पर क्या हुआ? वहां पहुंचा तो देखा मेरे पापा की किसी ने हत्या कर दी है। अभी तो मुझे अपने पापा के हत्यारों तक भी पहुंचना है। तुम्हारे पापा की निष्पक्ष पत्रकारिता की बात जिस पे गिरी हो गई उसी ने तुम्हारी पापा की हत्या की होगी। हाँ हाँ, मेरे पापा एक निर्भीक और निष्पक्ष पत्रकार थे। लेकिन पापा की हत्या के बाद मेरी इकलौती बहन मनीषा की जिम्मेदारी मेरे कंधों पे आ गई। उस समय हम दाने दाने को मोहताज थे। उन मासूमों ने तुम्हारा क्या बिगाड़ा था? तभी मेरी मासूम फूल सी बहन को जाल में फंसाकर उसकी जान ले ली गई। और तभी मैंने यह प्रतिज्ञा ली कि जब सिंदूर मेरे बहना को नसीब नहीं हुआ तब दुनिया में किसी को नसीब नहीं हुआ, होगा ही नहीं। जब तक मैं जीऊंगा किसी को भी माथे पर सिंदूर नहीं सजने दूंगा। और इसकी शुरुआत मैं कर चुका हूं। बहुत गलत कसम खाई है तुमने। जानते हो इस कसम को पूरा करने के लिए तुम्हें कितने मासूमों की बलि चढ़ानी पड़ेगी? मेरी बात मानो तो बोल जाओ इस कसम को। टूट पड़ो उन जानवरों पर जिन्होंने तुम्हें इतना तड़पाया है। कहर बन के टूट जाओ उन जानवरों पर। छोड़ दो आशा कलम की, उठा लो बंदूक। रवि से राका बनकर अपने दिल आने वाले कहानी का अंत इतना भयानक बना डालो कि तुम्हारा नाम सुनते ही इलाका थर्रा उठे। मुझे माफ कीजिए, मैंने आपको गलत समझा ललकार चाचा। कुत्ते को मारने के लिए तो कुत्ता बनना ही पड़ता है ललकार चाचा। मैं अपनी कसम आज माँ के चरणों में रखता हूँ ललकार चाचा। और मैं भी आपके साथ मिलकर उन दरिंदों को मिटा के रहूंगा और समाज को इस गंदगी से मुक्त कराऊंगा। ऐसा माहौल बनाऊंगा कि सब भय मुक्त रहें और अच्छे से अपना जीवन यापन करें। मैं आज ये प्रण लेता हूँ ललकार चाचा कि मैं आपके साथ मिलकर उन सब का खात्मा करूंगा। मुझे आशीर्वाद दीजिए चाचा। मेरा आशीर्वाद तेरे साथ है राका। लो इसे संभालो। जय मां भवानी, जय मां भवानी, जय मां भवानी, जय मां भवानी, जय मां भवानी। जय मां भवानी।